हमारे YouTube चैनल योग नेचर पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी के बारे में बताऊंगा जिसके प्रयोग से खांसी जुकाम और गले के इन्फेक्शन में राहत मिलती है। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। खांसी जुकाम और गले के लिए जो रेमेडी हम बनाएंगे वो इस प्रकार है। दोस्तों, इस रेमेडी के लिए हम लेंगे दालचीनी बलगम निकालने का काम करती है, खांसी में बहुत ही उपयोगी है और गले के इन्फेक्शन के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। और हल्दी, दोस्तों हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है और ये गले में खराश के लिए, बैक्टीरिया को मारने के लिए बहुत ही उपयोगी है। और लौंग भी खांसी जुकाम और में अच्छा काम करता है। इसको भी हम 15 से 20 लौंग लेंगे। और मुलेठी गले के लिए बहुत ही उपयोगी है, इसका भी हम आधा चम्मच पाउडर लेंगे। और सौंठ बलगम को बाहर निकालने का काम करती है और गले के इन्फेक्शन को दूर करती है। काली मिर्च, ये बहुत ही उपयोगी है बैक्टीरिया को मारने के लिए, गले में खांसी में बहुत ही उपयोगी है। और शहद खांसी जुकाम के लिए बहुत उपयोगी है। इन सभी का पाउडर बना लेंगे, इन सभी औषधियों का पाउडर बना लेंगे। श्याम तुलसी, सभी औषधियों का पाउडर बनाने के बाद हम श्याम तुलसी का रस भी डालेंगे और शहद के साथ मिलाकर इसका औषधि का प्रयोग करेंगे। सभी औषधियों को कूट पीस कर मिला लें और शहद में मिक्स कर लें और साथ में तुलसी का जो रस है उसमें मिक्स कर लें। शहद बहुत ही उपयोगी है इस औषधि में। हमने इसमें 50 ग्राम शहद लिए, आप आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। इस तरह से सभी चीज़ों को मिला लेंगे और बड़ों के लिए इतना काफ़ी है सुबह शाम, और छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल कम, बड़ों से 1/4 इस छोटे बच्चों के लिए काफ़ी है, क्योंकि इन औषधियों की तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है, तो इससे ज़्यादा मात्रा में लेने से शरीर में जलन होने लग जाती है। इसलिए इसका उपयोग कम मात्रा में करें और लगभग 24 घंटे में इसका 3 बार प्रयोग करें। आपका खांसी जुकाम और गले का इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा, गले का टॉन्सिल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगी है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। दोस्तों, इस रेमेडी का हम काफ़ी समय से यूज कर रहे थे और इस रेमेडी का यूज करने पर तुरंत असर देती है, ये तुरंत राहत देती है। तो दोस्तों, इस रेमेडी का एक निश्चित कम मात्रा में प्रयोग करें क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है।